अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरम् जो भाई चोलिस्तानी गाय रखने की शौकीन है, चोलिस्तानी गाय रखनी चाहता है, उसके लिए आज स्पेशल गाय लेके आए चोलिस्तानी नस्ल की गाय। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रावजी डेयरी फार्म और मैं गौरी शंकर। सभी भाइयों को मेरी ओर से जय श्री कृष्णा, नमस्कार। ये आज जो आप गाय देख रहे हैं चोलिस्तानी ब्रीड की गाय, एक अच्छे बॉडी करैक्टर वाली, एक अच्छे हम्प साइज वाली, एक अच्छे गलकंबल वाली। तो जो भी भाई आज इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें, जिससे कि हम जो देसी गोवंश पे जो हर रोज़ वीडियोस लेके आते रहते हैं तो वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आप हमारे को फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, रावजी डेयरी फार्म का जो पेज बना हुआ है उस पर भी आप देख सकते हैं, और गूगल पे जाकर के भी आप हमारी अगर लोकेशन देखना चाहते हो तो रावजी डेयरी फार्म जाकर के जहाँ पर भी आप गूगल पे सर्च करोगे तो हमारी लोकेशन बताएगा। विलेज कमीनपुरा, जिला श्री गंगानगर, राजस्थान के निवासी हम। तो डेयरी का अपना विलेज है जो कमीनपुरा विलेज लगता है, जिला श्री गंगानगर है। तो जो भी भाई इस गाय को देख रहा है, अगर विजिट करके भी कोई भाई खरीदना चाहता है तो विजिट करके भी खरीद सकता है। यहाँ पर रुकने करके सब व्यवस्था है। अगर कोई भाई ऑनलाइन बुकिंग करके भी गाय खरीदना चाहता है तो ऑनलाइन बुकिंग करके भी गाय खरीद सकता है। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर 72 320 40 624 जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो इस नंबर पे कॉल करके व्हाट्सएप मैसेज करके इस गाय के बारे में आप और अधिक जानकारी ले सकते हैं। बाकी इसकी जो जानकारी है मैं आपको कुछ बता देता हूँ कि ये गौ माता अभी सेकंड टाइम के अंदर है, यानी कि दूसरी बार अभी ये बच्चा देगी, और इसकी डिलीवरी के अंदर अभी 10 से 12 दिन का जो टाइम बाकी है। 10 से 12 दिन के अंदर जो टाइम है, तो एक ऑर्डर क्वालिटी आप देखेंगे कि बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही शानदार बनाएगी। एक वाइट के अंदर जो हल्के से ब्लैक स्पॉट लिए हुए हैं, जो देखने योग्य है, हर किसी को भाई को जो देखता है तो दिल खुश हो जाता है कि ये बहुत ही शानदार है और बहुत ही अच्छी ऑर्डर क्वालिटी वाली है। तो जो भी भाई खरीदना चाहता है तो स्क्रीन पे जो नंबर दिए गए इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, और इस गाय के बारे में आप और अधिक जानकारी ले सकते हैं। अगर ये गाय आपको पसंद नहीं आती है तो इसके जैसी और भी साहिवाल नस्ल की गाय हम रखते हैं, तो उनमें से भी गाय आप देख परख करके खरीद सकते हैं। तो बहुत ही शानदार आप देख रहे हैं कि कितनी बढ़िया, कितनी शानदार गाय है। एक अच्छी ऑर्डर क्वालिटी वाली, एक अच्छी गलकंबल वाली, एक अच्छे पीठ पुट्ठे के साथ में, तो एक और साथ में बिल्कुल रिजनेबल कीमत के अंदर। तो जो बाजिब रेट के अंदर इसकी अगर हम कीमत की बात करें तो इसकी कीमत है जी 35,000, यानी कि 35,000 रुपये के अंदर ये सेल के लिए प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो इसकी डिटेल मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ कि ये गाय अभी सेकंड टाइम के अंदर है। अगर इसकी दूध देने की क्षमता की बात करें तो ये 13+ के लगभग दूध दे देगी। तो बहुत ही शानदार है, बहुत ही बढ़िया है, एक अच्छी ऑर्डर क्वालिटी वाली, बहुत ही शानदार, बिल्कुल शांत स्वभाव की। तो जो भी भाई इस गाय को खरीदना चाहते हैं वो स्क्रीन पे जो आप नंबर देख रहे हैं इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, और इस गाय के बारे में आप और अधिक जानकारी ले सकते हैं। अगर हमारी लोकेशन की जानकारी देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के देख सकते हैं, लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो नमस्कार दोस्तों, वीडियो को देखते रहें और वीडियो को शेयर जरूर से करें ताकि हम आपके मित्रों तक और भी इस तरह की गाय की पहुँच सकें। तो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय गौ माता।